Hello everyone, welcome to the Pharma Talks. क्लासिफिकेशन ऑफ फार्माकोलॉजिकल ड्रग्स की सीरीज में तीसरा लेक्चर है। जिन्होंने दो लेक्चर नहीं देखे हैं प्लेलिस्ट में जाके वॉच कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे ड्रग्स फॉर रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर। जो रिस्पायरेटरी डिजीजेज हैं उनसे रिलेटेड ड्रग्स के बारे में बात करेंगे, क्लासिफिकेशन के बारे में। ड्रग्स फॉर कफ के लिए ड्रग्स कौन कौन सी यूज की जाएंगी, इसको चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट वन इज फायरेंजियल डिमल्सेंट्स, एक्सपेक्टोरेंट्स, एडजुएंट्स, देन एंटीटर्सिव्स। दैट कफ सेंटर सप्रेसेंट होगा इसमें। देन एडजुएंट्स, एंटीटर्सिव्स इसमें दूसरा है। तो फायरेंजियल डिमल्सेंट्स में लॉजेंजेस यूज करेंगे, सिरप्स जो आती हैं, टॉनिक्स, ग्लिसरीन और लिक्विराइज। लिक्विराइज इट्स नेचुरल ड्रग, नेचुरल रिसोर्स से ऑब्टेन किया जाता है, लिक्विराइज, ग्लाइसराइज या ग्लैब्रा। देन एक्सपेक्टोरेंट्स में इज आल्सो नोन एज म्यूकोकाइनेटिक्स। इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, सिक्रेशन इनहेंसर देन म्यूकोलाइटिक्स। सिक्रेशन इनहेंसर के लिए पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, टोलुवाल्सम, बेसाका, देन अमोनियम क्लोराइड। These drugs used as a secretion enhancer, secretion expectorants. Then mucolytics में आती हैं ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइल सिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन। ब्रोमहेक्सोल और एम्ब्रोक्सोल को जनरली आप जो सिरप, कोई भी टॉनिक या कोई भी सिरप आप बाई करते हैं उसमें इसका कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा। कफ के लिए कोई भी ड्रग आप सिरप लेने जा रहे हैं तो उसमें ब्रोमहेक्सिन आपको जनरली मिल जाएगा। देन एंटीटर्सिव्स, कफ सेंटर सप्रेस, जो ऐसी ड्रग्स जिनको जो कफ है उसको सप्रेस करने के लिए यूज किया जाता है उनको एंटीटर्सिव्स कहते हैं। ओपाइड्स भी यूज करते हैं, नॉन ओपाइड्स यूज करते हैं, एंटीहिस्टामिनिक्स। देन पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर। एंटीहिस्टामिनिक्स इसलिए यूज करते हैं क्योंकि जो कफ फॉर्म होता है जनरली जो हिस्टामाइन की वजह से होता है, तो इसलिए हमको एंटीहिस्टामिनिस्ट यूज करने पड़ते हैं। ओपाइड्स में कौन कौन सी ड्रग्स हैं? कोडीन, इथाइल मॉर्फिन, देन फॉलकोडीन को हम यूज करते हैं एंटीटर्सिव्स की तरह। देन नॉन ओपाइड्स में नॉस्केपिन, डेक्स्टोमेथॉर्फेन, क्लोफिडाइनोल को यूज करते हैं नॉन ओपाइड्स की तरह। देन एंटीहिस्टामिनिक्स में क्लोरफेनेरामाइन, डाइफेनेड्रामाइन एंड प्रोमेथाजाइन को हम यूज करते हैं। पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर में हम फिनॉक्सीडायाजिन। देन एडजुवेंट्स एंटीटर्सिव्स में ब्रोंकोडाइलेटर्स जो हैं वो सॉल्ब्यूटामॉल और टर्ब्यूटालिन। सॉल्ब्यूटामॉल इज वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी क्रूशियल ड्रग्स फॉर अस्थमा पेशेंट और कफ रिलेटेड ड्रग्स और रेस्पिरेटरी रिलेटेड प्रॉब्लम। बीटा 2 पे एक्ट करती है जाके सॉल्ब्यूटामॉल, टर्ब्यूटालिन। अस्थमा से रिलेटेड ब्रोंकियल अस्थमा में कौन कौन सी ड्रग्स यूज होती हैं उसके लिए बात करेंगे इसमें। फर्स्ट वन इज ब्रोंकोडाइलेटर्स, ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट वेरी इंपॉर्टेंट, मास्ट सेल स्टेबलाइजर, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। एंटी एलर्जी से जो प्रॉब्लम कॉज होती है उसको भी हम ब्रोंकियल अस्थमा के लिए कौन सी ड्रग यूज करेंगे उसके बारे में बात करेंगे। ब्रोंकोडाइलेटर्स में दैट इज बीटा 2 सिंपैथोमाइमेटिक्स, मीन्स बीटा 2 रिसेप्टर है उस पर जो उसके एक्शन को मिमिक करने के लिए जो ड्रग यूज की जाती है उनको कहते हैं बीटा 2 सिंपैथोमाइमेटिक्स। फर्स्ट ड्रग इज सॉल्ब्यूटामॉल, टर्ब्यूटालिन, बॉम्ब्यूट्रॉल, सॉल्मेट्रॉल एंड फॉर्मेट्रॉल। These drugs are very crucial for beta 2 activity, beta 2 receptor activity. मिथाइल जेंथिन्स को भी हम यूज करते हैं, उसमें आते हैं थियोफिलिन, अमीनोफिलिन, कोलिन, थियोफिलिनेट, देन हाइड्रोक्सी इथाइल थियोफिलिन एंड डॉक्सीफिलिन। देन एंटीकोलिनर्जिक्स को भी हम यूज करते हैं फॉर ब्रोंकियल अस्थमा, जो अस्थमा के पेशेंट है उसके लिए इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड एंड टियोट्रोपियम ब्रोमाइड को हम यूज करते हैं। Leukotriene antagonist, that montelukast and zafirlukast are the examples of leukotriene antagonist. Then mast cell stabilizer में जो है क्रोमोग्लाइकेट एंड कीटोटिफिन को यूज करते हैं। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स में को भी हम यूज करते हैं अस्थमा के पेशेंट के लिए। सिस्टमिक जो मीन्स पैरेंटल दिया जाएगा, दैट इज हाइड्रोकॉर्टिसोन, प्रेडनिसोलोन एंड अदर ग्लूकोकॉइड्स को हम यूज करते हैं फॉर अस्थमा पेशेंट। डिलीवरी भी जाती है दैट बैक्लोमिथासोन
बैक्लोमिथासोन डाइप्रोपियोनेट, बुडिसोनाइड, फ्लूटिकासोन प्रोपियोनेट, फ्लूनिसोलाइड, देन सिक्लरसोनाइड को भी हम यूज करते हैं इनहेलेशनल थेरेपी के लिए। देन एंटी आईजीई एंटीबॉडी की तरह के लिए हम यूज करते हैं ओमालीजुमैब, इस ड्रग को हम यूज करते हैं एंटी आईजीई जो एंटीबॉडी है उसके लिए। देन हार्मोन से रिलेटेड जो ड्रग्स हैं उसके बारे में बात करेंगे, जो ड्रग्स कहाँ कहाँ से कौन सा हार्मोन सीक्रेट होता है उससे रिलेटेड ड्रग हैं उसके बारे में। एंटीरियर पिट्यूटरी वेरी इंपॉर्टेंस है, और पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड जो है उसके दो भाग होते हैं, एंटीरियर पिट्यूटरी एंड पोस्टीरियर पिट्यूटरी। सो एंटीरियर पिट्यूटरी से कौन से हार्मोन सीक्रेट होते हैं, जो फ्रॉम एसिडोफिल सेल्स, उसमें दो टाइप की सेल्स होती हैं, एसिडोफिल सेल्स एंड बेसोफिल सेल्स। एसिडोफिल सेल्स से कौन से हार्मोन सीक्रेट होते हैं, ग्रोथ हार्मोन, जीएच एंड प्रोलैक्टिन, ये फ्रॉम एसिडोफिल सेल से सीक्रेट होते हैं। फ्रॉम बेसोफिल सेल से कौन से हार्मोन सीक्रेट होते हैं, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन टीएसएच, एड्रिनोकार्टिकोट्रोपिक हार्मोन एसीटीएच, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन एफएसएच, देन ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एलएच। ड्रग्स अल्टरिंग एंटीरियर पिट्यूटरी हार्मोन सिक्रेशंस, अगर हमें इनहिबिट करना है ग्रोथ हार्मोन रिलीज, ग्रोथ हार्मोन जो रिलीज है उसको इनहिबिट करने हैं, ज़्यादा जैसे ज़्यादा ग्रोथ हार्मोन सीक्रेट हो रहा है तो उसको इनहिबिट करने के लिए जो ड्रग यूज की जाती हैं सोमेटोस्टेटिन, ऑक्ट्रियोटाइड एंड देन इनहिबिट प्रोलैक्टिन रिलीज के लिए जो ड्रग्स यूज की जाती हैं उसमें ब्रोमोक्रिप्टिन, एगोलिन, देन एपोमॉर्फिन। और जो ड्रग्स प्रोलैक्टिन को इन्हेंस करने के लिए यूज की जाती है, प्रोलैक्टिन रिलीज को इन्हेंस करे, उसमें है क्लोरप्रोमाजीन, न्यूरोलेप्टिक्स की कैटेगरी में ड्रग्स आती है, मेटोक्लोप्रामाइड एंड रिजर्पिन। इसको तीन ड्रग्स हैं इनको यूज किया जाता है जो प्रोलैक्टिन रिलीज है उसको बढ़ाने के लिए। देन जो गोनेडोट्रोपिन रिलीज है उसको इनहिबिट करने के लिए, कम करने के लिए कौन सी ड्रग्स यूज की जाती हैं, उसको दो टाइप की ड्रग्स हैं, एगोनिस्ट, वन इज एंटागोनिस्ट। सुपर एक्टिव गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन एगोनिस्ट के लिए हम यूज करेंगे इनिशियली इनहेंस गोनेडोट्रोपिन रिलीज, उसमें ड्रग्स हैं नेफारलिन, गोसेरलिन, ट्राइप्टोलिन, ल्यूप्रोलाइड। गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग एंटागोनिस्ट में हम यूज करेंगे गैनिरेलिक्स करेंगे। देन थायराइड इनहिबिटर्स के लिए हम कौन सी ड्रग्स यूज करेंगे, इनहिबिट थायराइड हार्मोन्स को सिंथेसिस को इनहिबिट करना हो तो एंटी थायराइड ड्रग्स को यूज करेंगे, दैट इज प्रोपाइल थायोरेसिल, मेथिमाजोल एंड कार्बामाजोल को हम यूज करेंगे। इनहिबिट आयोडाइड ट्रैपिंग जो है उसको इनहिबिट करने के लिए कौन सी ड्रग्स यूज की जाती है, थायोसाइनेट्स, परक्लोरेट्स एंड नाइट्रेट्स को हम यूज करते हैं। इनहिबिट हार्मोन रिलीज को कौन सी ड्रग्स यूज करेंगे, उसको इनहिबिट करने के लिए आयोडीन, आयोडाइड्स ऑफ सोडियम, पोटेशियम, ऑर्गेनिक आयोडाइड्स को हम यूज कर सकते हैं अगर हमें हार्मोन रिलीज को इनहिबिट करना है। देन डिस्ट्रॉय थायराइड टिश्यू, अगर थायराइड टिश्यू को डिस्ट्रॉय करेंगे तो थायराइड हार्मोन नहीं रिलीज होगा, उसके लिए कौन सी ड्रग्स यूज करेंगे, रेडियो एक्टिव आयोडीन 131 को हम यूज करेंगे। इंसुलिन को हम क्यों, जो डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ के लिए ड्रग्स जो तो हमको अलग से जो ड्रग्स हैं वो देनी पड़ती हैं, लाइक इंसुलिन लिस्प्रो, इंसुलिन एस्पार्ट, इंसुलिन ग्लूलिसिन, और जो ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करते हैं। रैपिड एक्टिंग के लिए इंसुलिन कौन सी, जो इंसुलिन एनालॉग्स हैं, इंसुलिन लिस्प्रो, इंसुलिन एस्पार्ट, इंसुलिन ग्लूलिसिन। देन शॉर्ट एक्टिंग के लिए रेगुलर सॉल्युबल इंसुलिन यूज करते हैं। इंटरमीडिएट एक्टिंग के लिए इंसुलिन जिंक सस्पेंशन एंड न्यूट्रल प्रोटामाइन को यूज करते हैं। लॉन्ग एक्टिंग के लिए इंसुलिन एनालॉग्स हैं, इंसुलिन ग्लैरगिन, इंसुलिन डेटामेर को हम यूज करते हैं। सो आई थिंक इससे आपका थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको हेल्प करेगी। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।